हेलो फ्रेंड्स, हाय। आप देख रहे हैं हमारा चैनल जिसका नाम है क्रिएटिव हेल्प। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है हाफ साइलेंसर को चेंज करना। इसके अंदर लीकेज आ गई थी, किस तरीके से इसको हम चेंज करेंगे। ये सेंट्रो की साइलेंसर है, मुझे याद नहीं है, सेंट्रो है शायद ये गाड़ी। और इसके सेंट्रो की साइलेंसर को देखिए, ये है न्यू साइलेंसर जो हम लोग लाए हैं। इसके अंदर कोई लीकेज नहीं है, ये न्यू साइलेंसर है। और उसके अंदर जो साइलेंसर में लीकेज आ रहा है, ये जाली जिसको कहते हैं नॉर्मल वे में, इस जाली के अंदर में थोड़ा प्रॉब्लम आ गया था। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से लीकेज हो रहा है, प्लस वहाँ जो जॉइंट है वहाँ से भी लीकेज है। सो इसकी वजह से इसके अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रहा था। तो हाफ जो है साइलेंसर को किस तरीके से चेंज करते हैं, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर कहीं पे भी आवाज़ की प्रॉब्लम है तो आप अपने साइलेंसर को देखिए, यहाँ पे भी लीकेज है और इससे बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रहा था। आवाज़ के कारण ही इसको चेंज किया जा रहा है। तो ये पूरे के पूरे चेंज किया। जब तक मेरा ख्याल रखें, टेक केयर, बाय बाय।